हाय दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे फेसबुक स्टोरी का साउंड नहीं आ रहा है। कोई भी स्टोरी लगा है उसका आवाज़ नहीं आ रहा है, तो कैसे सही करेंगे। तो सही करने के लिए फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है और अब नीचे आएंगे तो यहाँ पर ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। अब ऊपर ऐप मैनेजमेंट या सी ऑल ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। अब देखिए जहाँ पर सभी ऐप रहते हैं इस सेटिंग्स में आ जाएंगे। तो अब आना है थोड़ा नीचे और फेसबुक ऐप को खोजना है। देखिए थोड़ा ही नीचे आएंगे तो ऐप मिल जाएगा, यहाँ पर इस पर हम क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर फोर्स स्टॉप का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करके फोर्स स्टॉप कर देना। और अब यहाँ पर स्टोरेज यूजेज या स्टोरेज एंड कैच का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। और अब यहाँ पर क्लियर कैच का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। तो ऐसा करने से कुछ भी डिलीट नहीं होगा। और अब आना है बैक होम स्क्रीन पर और अब प्ले स्टोर ऐप को ओपन करना है और यहाँ पर सर्च करना है फेसबुक। तो फेसबुक ऐप आ जाएगा, इस पर क्लिक करके चेक कर लेना कि यहाँ पर इसका अपडेट आया है या नहीं। अगर अपडेट आया रहेगा तो यहाँ से इसे अपडेट कर लेना। तो देखिए हमने अपडेट कर रखा है। इतना चेक करने के बाद अब फेसबुक ऐप को ओपन करना है और अब जो भी स्टोरी रहेगा उस पर क्लिक करना है। तो इस तरह से साउंड आएगा और कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो देखिए कोई भी फ़ोन हो आप इस तरह सही कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एक अच्छा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू।